हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। तो शुरुआत करते हैं आपके 7 ब्लॉक में चिड़ियाघर। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है दरियाई घोड़ा। देख सकते हैं आप दोस्तों, आपको जूम करके दिखाते हैं। और भी ये देखिए दोस्तों, ये दरियाई घोड़ा। तो चलते हैं दोस्तों आगे, आपको आगे की वीडियो दिखाएंगे। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं दोस्तों आगे। तो आप देख सकते हैं गाइड्स, कितने बड़ा लग रहे थे, कैसी बदबू आ रही ये है दरियाई घोड़ा। देख सकते हैं दोस्तों कैसे पानी के अंदर। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों चलते हैं आगे। तो हाय गाइस, देख सकते हैं आप, ये श्वेत मर्ग दोस्तों। दिखाते हैं दोस्तों आपको आगे से। तो जुड़े रहिए दोस्तों, प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको जूम करके दिखाते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों प्लीज़ ब्लॉग ज़रूर बताना दोस्तों, ब्लॉग लंबा ना बने, इसलिए दोस्तों ब्लॉग थोड़ा छोटा करके बनाना पड़ रहा है। तो जुड़े रहिए दोस्तों पीके माउंटेन टाइगर के साथ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है पकील मगर। तो दिखाते हैं दोस्तों पानी के अंदर। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, उस तरफ से जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये पानी के अंदर, ये पानी के बाहर नहीं आ रहे। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन टाइगर के साथ। तो हाय गाइस, देख सकते हैं आप, ये है एशियाई सिंह। तो देखो दोस्तों, दिखाते हैं आपको थोड़ा जूम करके। ये देखिए दोस्तों, बैठा है सामने। तो जुड़े रहिए दोस्तों, दिखाते हैं आपको आगे भी और बहुत कुछ। तो चलते हैं दोस्तों आगे। तो हाय गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं, हम आ गए। ये देख सकते हैं आप बोर्ड पे दोस्तों, यहाँ पर ये भारतीय हाथी, बबून, जगुआर, सफ़ेद बाघ, सब चीज़ ये दोस्तों हमें अब आगे मिलने वाली है। तो जुड़े रहिए अपने भाई पीके माउंटेन टाइगर के साथ। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं एलिफेंट। तो दोस्तों आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो आप देख सकते हैं एलिफेंट। तो प्लीज़ चैनल लाइक सब्सक्राइब और कमेंट। तो जुड़े रहिए दोस्तों पीके माउंटेन टाइगर के साथ। तो चलते हैं दोस्तों आगे, दिखाते हैं आपको आगे भी और बहुत कुछ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, जैसे कि गर्मी बहुत पड़ी हुई है, तो भारतीय हाथी पानी के अंदर गर्मी से बचने का उपाय ढूंढ रहे हैं। तो जुड़े रहिए दोस्तों अपने भाई पीके माउंटेन टाइगर के साथ। तो चलते हैं आगे दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, यह है घड़ियाल। आपको दिखाते हैं दोस्तों थोड़ा नज़दीक से। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देख घड़ियाल मुंह बोल के बैठते हैं। क्या हुआ, मरा हुआ है क्या? तो दोस्तों चलते हैं आगे, दिखाते हैं आपको आगे भी और बहुत कुछ। 15-20 मिनट। तो चलते हैं दोस्तों आगे, दिखाते हैं आपको आगे और भी। जैसे कुछ होगा तो आपको आगे दिखाया जाएगा इस ब्लॉग में। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आप सब दोस्तों के लिए हम और भी बहुत कुछ आगे बनाएंगे। तो प्लीज़ जुड़े रहिए दोस्तों चैनल के साथ।